हेलो दोस्तों। मेरा नाम है तरुण छेत्री और आज मैं उत्तराखंड जो हमारा हाईकोर्ट पेपर हुआ था उसके बारे में बात करने जा रहा हूँ। हमारा 1 दिसंबर को पेपर हो चुका है और अब टाइपिंग टेस्ट है हमारा। तो हमें जो टाइपिंग टेस्ट है मतलब जो कंप्यूटर वाला है, फिलहाल कंप्यूटर में टाइपिंग टेस्टिंग है, वो उसके लिए 288 पद हैं टोटल। और हम देखें 288 पद में कितने लोगों को बुलाया जा सकता है। तो यहाँ से चेक हो जाएगा अभी। 288 इंटू 4, ठीक है, 1152। इतने लोगों को बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए। और है ना, टाइपिंग के लिए क्या क्या मांगा है वो भी चेक कर लेते हैं। 25 की स्पीड मांगी है वैसे हिंदी टाइपिंग टेस्ट में, दिखा देता हूँ मैं आपको। और 60 नंबर का है वो हिंदी टाइपिंग टेस्ट हमारा, जो 25 नंबर का है। कहाँ चले गया, ये आ गया दोस्तों, देखो है टंकड़ परीक्षा। हिंदी और अंग्रेजी भाषा का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। हिंदी में जो टाइपिंग है कंप्यूटर में, प्रति मिनट 25 शब्द, ठीक है। 25 शब्द की गति होनी चाहिए। उन अभ्यर्थी को प्राथमिकता दी जाएगी जो अंग्रेजी में टाइपिंग में कंप्यूटर पर प्रति मिनट 30 शब्द प्रति मिनट की गति रखते हैं, ठीक है। ये वाली बात हो गई। अब नीचे और देख लो, और भी कुछ है। टक्कड़ परीक्षा आहारकारी प्रकृति की होगी। लिखित प्रतियोगिता परीक्षा में समान अंक प्राप्त करने करने तथा हिंदी टंकण में निर्धारित अंक प्राप्त करने वाले दो अभ्यर्थियों में से अंग्रेजी टंकण में उत्तीर्ण होने वाले अभ्यर्थी को वरीयता दी जाएगी। इंग्लिश टाइपिंग में आनी चाहिए। तो हमें सीधा हिंदी टाइपिंग को अपनी 30 तक लेके चलना है और कंप्यूटर में इंग्लिश टाइपिंग को 35 तक लेके आना है, अगर नाम लेके आना है तो। थोड़ा और नीचे चलते हैं जरा। 140 नंबर का हमारा पेपर हो ही चुका है। और देखो सीधा टंकण परीक्षा है 60 नंबर की। तो दोस्तों ये 60 नंबर बहुत ज़्यादा मैटर करेंगे, इसलिए इन 60 नंबरों पर भी ध्यान हमारा उतना ही होना चाहिए जितना हमारा ध्यान 140 नंबर वाले में था। तो यहाँ तक बात हुई हमारी हिंदी टाइपिंग की। अब हिंदी टाइपिंग करें कहाँ पे, अपनी स्पीड कहाँ चेक करें, ये सब चीज़ भी देख लेते हैं। तो एक सॉफ्टवेयर है, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। हिंदी हिंदी टाइपिंग टेस्ट लिखना है, ठीक है। हिंदी टाइपिंग टेस्ट, और उसका पहला पेज जो खुलेगा, आजा, ये आ गया। फर्स्ट फर्स्ट उसमें ही आ जाएगा। तो यहाँ आप हिंदी टाइपिंग कर सकते हो, थोड़ा सा ऊपर लेके चलना। टाइपिंग टेस्ट में चलेंगे हम। हमें हिंदी टाइपिंग टेस्ट करनी है, लेकिन हमारा जो फॉन्ट चलना चाहिए कुर्ती वाला आना चाहिए। तो कुर्ती वाले में क्लिक कर देना आप लोग। यहाँ पे अपना नाम एंटर करना। 1 मिनट रखता हूँ मैं, वैसे 10 मिनट की, आप लोग 10 मिनट डालना 1 मिनट की जगह, ठीक है। यहाँ पे 1000 कर दिया मैंने। और स्टार्ट टाइपिंग, ठीक है। ये पता नहीं क्या आ गया इसमें, बिका वो हो गया। स्टार्ट टाइपिंग, ठीक है। तो हम टाइपिंग शुरू करते हैं इसमें। इसके लिए हमें Alt 0170, कहाँ चले गया, Alt 170, इस तरह ये आपको याद रखने पड़ेंगे। टू थ्री वन, जीरो ट्रिपल टू, ऑल्ट के साथ 0 ट्रिपल 2, वो एक छूट गया। ठीक है, तो इस तरह हमें करना है इसमें टाइपिंग। और अपनी स्पीड हमारी यहाँ पे ये आ जाएगी। अभी मेरे जैसे 20 आ रही, नेट वर्ड पर मिनट 90, वो 18 आ रही है, एक्यूरेसी 90, ये सब बताता है, ठीक है। तो इस तरह हमें टाइपिंग इसमें करनी है, हमें पता लग जाएगा कि हमारी कितनी स्पीड आ रही है, क्या हो रहा है। इसके बाद हम चलते हैं टाइपिंग टिप्स पर, कि हमें ये जो मैं अभी 0231 बोला था मैंने, 0 ट्रिपल 2, ये कोड हमें कहाँ से पता लगते हैं, उस चीज़ के बारे में बात करने वाला हूँ। तो हम कुर्ती देव उसमें चलेंगे।
कुर्ती जो कैरेक्टर कोड में, ठीक है, इसमें क्लिक कर देना। अब ये नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेना, यहाँ पे आपके सारे कोड आ गए। ये जो लिखा हुआ है इसके लिए 041 कोड है, ये आधा आना है 046, ठीक। ध्यान रखना, ये ऊपर का रहा 087, ये आधा ला 089, आधा ला के लिए 089, ऐसे ऐसे शब्दों में री से ऋषि वाला 095, तो ये सब कोड हमें यहाँ पे मिल जाएंगे। अब हम देखते हैं कि हम प्रैक्टिस कैसे करें। मेन है प्रैक्टिस, सीधा हम नोटपैड में चलते हैं। हमें क्या करना है, हमें अपना जो लेफ्ट हैंड है वो रखना है SDFG में, और जो राइट हैंड है H और J वाली की छूटनी है, बीच वाली, और उसके अगले वाले से जो भी स्टार्ट हो रहा है KL से, हमें अगले अगले उन 4 कीज में अपना राइट हैंड रख देना है। और उसके प्रैक्टिस ऐसे, फिर स्पेस, फिर स्पेस, फिर स्पेस, फिर स्पेस, फिर स्पेस, इस तरह से हमें करते जाना है जिस समय आप ये पता लग जाए कि कौन सा वर्ड कौन सी की में है। तो थोड़ा पहले प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद हम सब लिखना सीख जाएंगे कि जैसे मेरा नाम है तरुण छेत्री, ठीक है, तो मुझे पता लग चुका है कि मेरे कहाँ कहाँ पर कीवर्ड कौन कौन से हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप प्रैक्टिस कीजिए। 25 जो हमारी है वर्ड पर मिनट करना है हमें हिंदी में, तो 25 को 30 तक लेके जाइए, नहीं तो 28 तो लेके आना ही ना है, ठीक है ना, 28 तो लेके आना है, और 95% एक्यूरेसी हमारी होनी चाहिए, तब जाके कहीं हमें हमारा मतलब सिलेक्शन के नज़दीक पहुँच पाएंगे हम। तो हमें कोशिश करनी है पूरी हिंदी टाइपिंग निकालने की। और अगर आपको ये अच्छा लगा हो कि हिंदी टाइपिंग के बारे में, और इसके बारे में कुछ कोड्स और चाहिए हो, तो आप कमेंट करिए, मैं अगली वीडियो बनाऊंगा उसमें। और मेरे चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।